हरे कृष्णा। तो संडे स्पेशल ब्रेकफास्ट की तैयारी करते हैं। मेन्यू में है गर्मा गर्म पूरी, मीठे में है सेवई और तीखे में है चने की दाल। तो बाकी के रेसिपीज इससे पहले वाले शॉर्ट वीडियो ऑलरेडी चैनल पे है, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो चलिए चने की दाल को पहले हम बॉईल कर लेंगे, फिर छौंक में देंगे सरसों के तेल में तेज पत्ता, कलौंजी और अदरक ग्रेट करके, फिर बॉईल करके दाल ऐड करेंगे, नमक और सारे मसाले, हल्दी, जीरा पाउडर ऐड करके, कस्तूरी मेथी ऐड करके अच्छे से उबालने देंगे। और हाँ, छौंक में सूखी मिर्ची और फिर 2 कच्ची मिर्ची भी देंगे और उबालने देंगे और हमारा दाल बनके तैयार है। राधे राधे। एंजॉय करते हैं हमारा संडे स्पेशल।